गौरी कबूतर, मेरे पति ने दूसरी शादी कर ली है, इसीलिए मैं दुखी हूँ अपने पति से। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मेरे साथ ऐसा क्या हो रहा है। मेरे पति ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? आखिरकार मेरे में क्या कमी थी जो उसने दूसरी शादी कर ली है। तुम्हारे पति की तो आदत पहले से ही खराब थी। वो तो सारे पक्षियों को जंगल में लाइन मारता था। मुझे तो पहले से पता था कि वो तुम्हें धोखा देगा। आखिरकार देखो, मेरी बात सच हो गई। तुमको उसने धोखा दे ही दिया। अब तुम क्या करोगी? मजबूरी है, तुमको तो उसके साथ रहना ही पड़ेगा। कोई दूसरा ऑप्शन भी तो नहीं है। टोनी, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ। मैं उसे तो चाहता भी नहीं हूँ। मैं सिर्फ तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। वो तो मेरी बस नाम की पत्नी है। तुम तो मेरी असल में पत्नी हो। इसीलिए तुम मुझे छोड़कर कहीं मत जाना। तुम क्यों गुस्सा होती हो? तुम गुस्सा मत हुआ करो। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। अगर मैं तुमसे प्यार नहीं करता, मैं तुम्हें साथ में नहीं रखता। देखो, आज मैं तुम्हें सबसे ज़्यादा साथ रखता हूँ। मेरे को झांसी में मत लाइए। मुझे सब पता है कौन कितना प्यार करता है किससे। मुझे अगर पता होता ना कि आप ऐसे ही निकलेंगे तो मैं आपसे शादी ही नहीं करती। अगर इतना ही प्यार करते हैं तो मुझसे उससे शादी क्यों की? मुझे बहुत तकलीफ़ होती है। मुझे नहीं बांटा जाता है आपको। मेरी सौतन ले आई मेरे घर में। मेरा जीना हराम हो गया है। मुझे तो मन कर रहा है कि कहीं पे जा कर के मर जाऊँ। अब मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता ये सब चीज़ें। मैं परेशान हो गई हूँ। आप अपनी बेटी को समझा लीजिए। आपकी बेटी ने मेरे नाक में दम करके रख दिया है। वो बोलती है कि मैं तुमसे पछताती हूँ शादी करके। आखिरकार आपने शादी कराई थी तो आपने बोला था कि वो तुमको पसंद करती है, तो अब क्यों वो ऐसे करती है? मेरे पीछे पड़ गई है। मैं दूसरी शादी कर लिया हूँ तो मेरा जीना हराम करके छोड़ी हुई है। ऐसा थोड़ी ना होता है। क्या मैं दूसरी शादी कर नहीं सकता हूँ? मेरा इतना भी हक नहीं है। तुमने मेरी बेटी को रहते हुए दूसरी शादी की है, इसीलिए तुम्हारा कोई हक नहीं है। अगर मैं चाहती तो अपनी बेटी को तुम्हारे पास से लेकर चली आती अपने घर पे, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी वजह से मेरी बेटी ऐसी ज़िंदगी जिए। अगर तुमको साथ में रखना है तो तुमको दूसरी वाली पत्नी को छोड़ना पड़ेगा, तभी तुम्हारे साथ टूनी चिड़िया रहेगी, वरना मैं टूनी चिड़िया को अपने घर ले आऊँगी। हाँ हाँ, बहुत शौक है ना तुम्हें ले आने का, तो ले आओ। मैं भी देख लेता हूँ कि तुम कैसे लेकर चली आती हो। मेरे बिना तो उसका गुजारा ही नहीं होने वाला है। वो मेरे बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकती। टोनी चिड़िया, भूरा चिड़िया के पास बिल्कुल भी मत जाना। वो तुमसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता है। वो तुम्हें इस्तेमाल कर रहा है। वो उससे प्यार करता है तभी तो उससे शादी कर ली है तुम्हें छोड़ कर के। तुम उसके पास कभी मत जाना। तुम अब मेरे पास रहो। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी बहुत खुश रखूँगा। इसीलिए तुम उसके पास तो भूल कर भी मत जाना। तुम बस मुझसे प्यार करती हो, मेरे पास ही रहना। क्या तुम मेरा प्यार भूल गई? मैं तुम्हें पहले कितना पसंद करता था। नहीं, मैं सिर्फ भूरा से प्यार करती हूँ और मैं उसी की होकर के मरूंगी। मुझे किसी और के पास नहीं आना है। लेकिन वो मुझे मेरे साथ ऐसी हरकत करता है तो मुझे बुरा लगता है, क्योंकि मैं उसकी पहली पत्नी थी और उसे दूसरी शादी नहीं करनी चाहिए थी। लेकिन मेरे बावजूद भी उसने दूसरी शादी कर ली, इसीलिए मुझे तकलीफ़ होती है, वरना और कोई बात नहीं है। मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ और मैं उसे किसी भी कीमत पे खोना नहीं चाहती, क्योंकि मैं उसके बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकती हूँ। तुमने मेरी बेटी को धोखा दिया है। तुमको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था। तुम जानते थे कि टूनी चिड़िया तुमसे कितना प्यार करती है, इसके बावजूद भी तुमने उसके प्यार की कदर नहीं की और तुमने उसके सामने में दूसरी पत्नी उठा कर के ले आई। बोलो कि मेरी बेटी को दुख होगा कि नहीं ये देख कर के। जिसके पास सौतन रहेगी तो उसको तो दुख होगा ना। तुमको इस बात समझ में नहीं आएगी। जब वो दूसरी शादी कर लेगी तब तुमको पता चलेगा कि दुख क्या होता है। तुम अभी उसकी प्रॉब्लम नहीं समझ रहे हो।
नहीं ससुर जी, मैं दोनों पत्नी को एक साथ रखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरी दोनों पत्नी हंसी खुशी से रहे, लेकिन टूनी चिड़िया को बहुत प्रॉब्लम है। मेरी दूसरी पत्नी को तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, वो रहने के लिए तैयार है, लेकिन टूनी चिड़िया ही नहीं रहना चाहती है। अब तो मैं दुखी हो गया हूँ। इससे अच्छा होता कि मैं मर जाता, मैं ही चला जाता हूँ दूसरे जंगल, ये जंगल को छोड़ करके। मुझे समझ में आ गया है कि मेरा जीना हराम हो गया है, मुझे कोई सुकून से जीने नहीं देगा। हाँ हाँ, तो चले जाओ, तुमको जाने का शौक़ है तो दूसरे जंगल, कम से कम मेरी बेटी का पीछा तो छूटेगा। जाओ, अपनी दूसरी पत्नी को लेकर के उधर ही रहना। अब तो मैं बिल्कुल भी अपनी बेटी को तुम्हारे साथ रहने भी नहीं दूंगा, और मैं लेकर के अपनी बेटी को जा रहा हूँ घर। तुमको जैसे मर्जी, तुमको जैसे रहना है रहो, बस मेरी बेटी के पीछे मत पड़ो। आज के बाद से मेरी बेटी तुम्हारे घर पे नहीं जाएगी। अब मैं अपनी बेटी को अपने घर पे लेकर के चला जाता हूँ, अब कभी नहीं